हेलो गाइस, स्वागत है आपका सोनल सिंह की एक और नई वीडियो में। आज हमारे पास है हैरियर का कैमो एडिशन भाई। इसका हम लोग सिंपल बता रहे हैं, सीधे सीधे इसका हम लोग साउंड टेस्ट करने वाले हैं। इस पे जो हमें 9 स्पीकर का साउंड सिस्टम मिलता है। टोटल 8 स्पीकर, मतलब 4 स्पीकर है, 4 ट्विटर है और एक इस पे हमें मिलता है सबवूफर डिक्की पे। तो इसका हम लोग साउंड टेस्ट करने वाले हैं। तो आप ज़रा देख के ईयरफोन्स यूज़ कीजिएगा भाई, बहुत ही ज़बरदस्त साउंड सिस्टम है। JBL का हमें देखने के लिए मिलता है इस पर साउंड सिस्टम। तो बस स्टार्ट करते हैं, इस टेस्ट को प्ले कर देना, आप एंजॉय करिए। बैक, फ्रंट, लेफ्ट, राइट जैसे करना है कर सकते हो। सेंटर पे रखो। कोई एम्पलीफायर यूज़ कर रहा है क्या फ़ोन पे? नहीं तो क्लिप पूरा है। काहे कट रहा है ऐसा? थोड़ा इधर रखना था। अरे यार, भाई ये आधा में ही हम लोग का हो गया यहाँ पोपट। चलते चलते इसका बैटरी डाउन हो चुका है गाड़ी का फुल। तो अभी हम लोग क्या करें, निकलते हैं यहाँ से, कोई फ़ायदा नहीं है। अब बैटरी डाउन हो चुका। देखिए बैटरी डाउन होने से हुआ क्या, एक चीज़ देख सकते हैं, ये ऑन ही रह रहा है यहाँ पर। ये देखो किस तरह से कांटा हिल रहा है। मेन शोरूम में सब आते ही यूज़ करते रहते हैं ना, उसके कारण स्टार्ट नहीं हो पाएगा। अब इसे चार्ज ये लोग करेंगे, उसके बाद होगा अभी ये स्टार्ट कभी और। अब आपको दिखाएंगे भाई, लेकिन साउंड सिस्टम दमदार है। हम लोग इसका पूरा मज़ा नहीं ले पाए। ओके, आपको हम लोग कभी और इसका टूर कराते हैं आराम से फ्री होके, कभी चार्ज रहे तो। ओके बाय।